ये है अपनी होंडा इमेज। इसमें ब्रेक पैड की आवाज आ रही थी। ये होता है अपना इंडिकेशन, देखिए ये सिग्नल देता है ब्रेक पैड खत्म हो गए, और खत्म हो गया है तो सिग्नल देता है, ताकि अगर ये पट्टी ना होगी तो ये लाइनें देख रहे हैं आप, ये लाइनें, ये पैड खत्म हो जाएगा बिल्कुल। जब भी साउंड आए आवाज मारने पे तो ब्रेक पैड चेंज कराए, वरना आपका तवा खराब हो सकता है, डिस्प्ले खराब हो सकता है।